सोम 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 इधर देखो। अरे तुम लोग भी आओ, मुस्कुराओ। सोम अच्छा है? ऐसा बोला अच्छा। अच्छा है सोम? हंस दो। हद दो, हद दो, हंस दो, हंस दो, हंस दो, हंस दो। हंस दो। अच्छा मीठी बताओ वो पुल पे कैसा है? चलो हाँ। ये महकता नहीं है पर ये प्लास्टिक जैसा, इसका पत्ती का कैसे मीठी इसका वो? इसका पत्ती है प्लास्टिक, है प्लास्टिक और इसका फूल महकता नहीं का। मीठी मीठी कैसा है? मीठी उसकी पत्ती कैसी है?